सीरियस, सॉरी। और जो बदतमीजी, ये मेरी राजकुमारी माही, ये राजकुमारी ईशानी के लिए, ये प्रिंसेस परी के लिए, और ये मेरे। अरे अब तो स्माइल करो, राजकुमार और राजकुमारी। शांति बची लावो, मोबाइल में लॉक लगाओ। पता है, पूरी दुनिया में जब चोर पकड़े जाते हैं उस पर तो चोरी बंद कर देते हैं, लेकिन एक ऐसा चोर है जो पकड़े जाने के बाद चोरी शुरू करता है। पता है, बस नवों के मिशन है। डिलीशियस है इंडियाज़ जूसीएस्ट चिकन। अब ऑनलाइन ही सब कुछ है, घर के सब कुछ जो ऑनलाइन है आपके लिए सही है। शुक्र है आपकी। जैसे ही आप एक चोर को पकड़ते हो, चोरी करना शुरू कर देता है। आपका टेप चुराता है, आपका फोकस चुराता है, आपका टेंशन चुराता है, आपकी बातें चुराता है, आपके बच्चों के प्ले टाइम को चुराता है, बच्चों के खेलने कूदने के समय को चुराता है, ट्रेन का टाइम चुराता है, फैमिली का टाइम चुराता है। बस चोरी करता रहता है, करता रहता है। लेकिन जो इस चोर को अपने पास पकड़ता है, वो चोर इस चोर को दिन में कुछ घंटों के लिए अपने आप से दूर रखना चाहिए। जब ये हाथ से छूटेगा तभी तो जिंदगी वापस। Thank you। और मेरा मैं अगर पुलिस में रख दूंगी तो तेरे बापू से बात कैसे करूंगी? वाह, तो अब ये दरवाजा बंद और एंटरटेनमेंट शुरू। भाभी इतनी खुश कैसे? ये सच में नए साल की खुशी है? इनके दिमाग बच्चों के सामने स्वीट बिहेव कर रही हैं, तभी हमारे बच्चे हमसे और दूर हो जाएं। और मम्मी के मैं यहाँ पर परेशान करने तो कौन आ जाएगा? मैं चली जाती हूँ। ठीक है, तो बन गई दो टीम। नहीं, छैया छैया। लेकिन गेम क्या है भाभी? अरे हाँ, तो मैं बताना भूल ही गई। गेम वही है जो हमने टोटू के तीसरे बर्थडे पे किया था। पुत्री की नहाना तो भी है।